मगर चेक करे कुछ नहीं बता सकता। उस दिन मैं लेके भी आया था, आप चले गए, तो ले लो। मैं कहीं चला गया था। अभी आऊंगा। कौन सी गाड़ी है? हाँ ले आना। आओ ले आना। आइडिया तो दे दो आप, कुछ आ रहा था। ऐसे तो कैसे बताओ, कोई तार ही टूट रखा हो। नहीं यार, कॉइल खराब लग रहा था तो मिस्त्री बोला कि कॉइल खराब है, मुझसे करंट लगा। बोलने से नहीं होता, देखने से होता है। आपने इसको मना कर दिया। समझे नहीं भाई, देखने से होगा भाई, कॉल खराब है या तार खराब है। ये आप करने जो दिया ना। मेरे पास तो अभी दो गाड़ी खड़ी है। मैं आपको सही बात बताऊं, एक खड़ी है, इसके बाद एक और गाड़ी है KTM, उसके बाद में लगा लूंगा। ये हाँ जी, हाँ। बात। ये ना, हैंडल लूज कर दिए रे, 20 रुपये। जैसे किसी गाड़ी की कुछ डिस्प्ले या तो कुछ लगा सकते हैं क्या? कोई मतलब नहीं। मतलब नहीं है, वैसे लगा सकते हैं। नहीं, वो कंपनी जो फिटेड होता है ना, वो चीज़ अलग है। खोल लेते हैं या पेटीएम खोलते थे। ये अभी 2 लाख किलोमीटर लगा के स्पीकर का। क्या? नहीं।